सारी बाइकें खड़ी हैं। बाइक के अंदर ये मॉडिफिकेशन करी हैं आर्नोल्ड की बाइक। He fucking jammed his brakes on him. He cut across and jammed his brakes. दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो भाई आज इतने दिनों के बाद फिर से कैमरा उठाया है, क्योंकि यार ऐसा कुछ रिकॉर्ड करने का था ही नहीं, कुछ मतलब कर ही नहीं रहे थे। लाइफ इतनी ज़्यादा बिजी चल रही थी कि वीडियो रिकॉर्ड करें या फिर आप लोगों को दिखाएं, टाइम ही नहीं मिल रहा था। लेकिन आज भाई बहुत दिनों के बाद मौसम हो गया अच्छा, क्योंकि पहले तो मेलबर्न में बारिश ही बारिश बहुत हो रही थी। तो आज भाई हम लोग जा रहे हैं एक रैंडम बाइक राइड पे। रैंडम ग्रुप है, पता नहीं फेसबुक पे मैं ऐड हो गया था उस ग्रुप में। तो आज मेरी पहली रैंडम ग्रुप राइड है। तो अभी यहाँ से मेरे को जाना है पोर्ट मेलबर्न और वहाँ से स्टार्ट होएगी। ये खड़ी हुई अपनी बाइक। इतने टाइम में बाइक के अंदर ये मॉडिफिकेशन करी है, जो पीछे वो टेल थी वो हटा दी, और क्या, और कुछ भी नहीं करा। तैयार हो जाते हैं, फिर आप लोगों को लेके चलते हैं बाइक राइड पे। एक और चीज़, हमेशा की तरह पेट्रोल डलवाना है। 61 किलोमीटर दिखा दिया, तो पेट्रोल डलवाते हैं और फिर चलते हैं अपनी पहली ग्रुप राइड पे। भाई 1 घंटा 8 मिनट दिखा रहा है, लेकिन ये टाइम है कार्स के लिए, अपने लिए टाइम होगा थोड़ा। कमरे में घुसता जैसे हाथी टेबल बैठा तो फिर गांधी करते मोटा 4 शो का होते दंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी। आई मीन एक दिन रहता दिल्ली, दूजे दिन में बैठा बाली। पंगा चीते से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। आई कैन सी थ्रू ऑल ऑफ देम, ये रैपर सबके सब है जाली। जब जब Pump number 7, could you please remove your helmet before fill the fuel? All good, thank you. ऑफ देम, ये रैपर सबके सब है जाली। जब जब पैरी मांगे पैर तब तब पैरी मांगे पानी, you know। जब भी भाई मैं निकलता हूँ ना सड़क पे, तो एग्जॉस्ट की आवाज़ें सुन के ना मेरे को ये होता है कि मेरे को भी एग्जॉस्ट लगवाना है जल्दी। लेकिन यार जो एग्जॉस्ट लगवाना है वो है $1800 का, और एक दूसरा भी आता है वो है $700 का। तो आज अगर लकी हम रहे तो हमें कोई ना कोई जो दोनों में से सुनने को मिल जाएगा। अगर आवाज़ पसंद आई तो भाई लगवाएंगे एग्जॉस्ट। लेकिन एग्जॉस्ट से पहले मेरे को लेने हैं शूज़। देखो मैं अपने स्नीकर्स में ही चला रहा हूँ। ऐसे तो प्रॉब्लम तो स्नीकर्स में ये है कि कोई अगर बाई चांस इंसिडेंट हो जाता है तो चोट लगने के रहते हैं आसार। और जितने भी भाई स्कूटर पे उबर उबर करते हैं ना, तो ध्यान रखो कभी भी स्ट्रैम वाले रास्ते पे मत चलाओ। जो दिख रहा है ना, जैसे मैं तो बीच में चला रहा हूँ, तो कभी मत चलाना, आप लोग गिरोगे। बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो जाती है, और बारिश में खासकर जब बारिश होती है तब ये बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो जाती हैं चीज़ें। तो भाई वैसे तो देखो राइड के डिस्क्रिप्शन में लिख रखा था कि 10:30 बजे चलेगी राइड। मेरे को दिखा रहा है कि मैं 10:23 पे पहुंचूंगा। अभी भी 24 मिनट और लगेंगे मेरे को पहुंचने में। टाइमली पहुंच जाएंगे, लेकिन जो मेरा प्लान था कि मैं थोड़ा जल्दी पहुंच के वहाँ पे कोई बाइक चेक करूँ, पहले जो होंगी एग्जॉस्ट चेक करूँ उनके हैं, वो सब रह जाएगा। ये बाइकर्स मीट। कितनी सारी बाइकें खड़ी हैं, सारे लोग। हम भी लगा लेते हैं कहीं वापस मोड़ के हैं।
CBR भाई, ये रहा बंदा, एक CBR ये रही फील कर रहा है। आधे पीछे रह गए, आधे आगे जा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा क्या सीन है। ठीक है, देख देख कितनी खुश हो रही है। भाई यार, ये अगर ये बैग ना होता ना मेरे कंधे पे तो और ज़्यादा मज़ा आता। अब 2 CBR तो मेरे सामने जा रही है, एक वो जा रहा है, एक बंदा ये रहा है, एक मेरी रही, एक लाल वाली देखी थी, एक देखी थी मैंने पूरी मॉडिफाइड, वो बहुत मस्त थी, लेकिन उस बंदे ने बहुत ही ज़्यादा मॉडिफाई कर रखी थी। मतलब उतनी तो मैं कभी ना करूँ, लेकिन थी मस्त। एग्जॉस्ट वेग्जॉस्ट बढ़िया डलवा रखे थे। ये तो सारे बोन स्टॉक ही हैं लगभग, अभी तक तो जितने दिखे हैं उसे एक दिखा है मॉडिफाइड। अब साइकिल वाले के ले रहे हैं मजे। ये बंदा बीच में दूसरे को रोक रहा है। जा रहे हैं भाई राइड। अब यहाँ पे भाई सारे अपने अपने स्किल के हिसाब से अलग होते रहेंगे, जितने भी बाइक वाले हैं। मेरे को रास्ता नहीं पता, इसलिए मैं थोड़ा पीछे चल रहा हूँ। स्किल तो लेके अपने भी थोड़े मीडियम से लेवल के हैं। बहुत ज़्यादा स्किल तो नहीं, लेकिन मीडियम से तो है ही है भाई। हैं देख लो लड़कियाँ, ओ डग रही छोटी सी बाइक। मजा ले दूँ, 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 मजा ले दूँ। छोटी बच्चों वाली ग्राइंड पे भी आ रही है एक तो। भाई साहब इसके बाद बड़ी मस्त है यार बाइक की। ये देखो
दूसरे कैफ़े उस वाली है। पता नहीं। रॉयल एनफील्ड इंटरसेप्टर। Everybody, look, in advance, I apologise for the shit route. It was really slow, really shitty. Well, personally, I thought it was. Mine, but then That Tesla guy that got a word from me. He fucking jammed his brakes on in front. He cut across and jammed his brakes on in front of you. So I just, yeah, He she got almost stuck ate in every some bumper. sort of. Come and see me if you'd like a ride after. That's a bit better than that. Please, like a little bit more than just 50, 60, because the Honda, she don't like it. Like 70, 80, not bad. But thank you all again for your patience. Thank you for coming. Let's go and get a pint or a Honda. Honda. Yeah. This is my first ride. Well, welcome. I'm Yeah. Marina. And Hi, you know Marina. I'm Robin. This, what's your name again? Robin. Robin. Yeah. This is Robin, my friend. Hello, man. Robin, this guy's mad. Don't take his learner plate. He's an a dirt biker. लेकिन बाइक से अलग अलग करेंगे पुरानी क्या बाइक कितनी सारी पुरानी बाइक हैं एंटीक मोटरसाइकिल बैटरी खत्म होने वाली है पुराना पेट्रोल पंप कालटेक्स का जो कैफे रेसर वाले बाइकर हैं उनके लिए तो एक नंबर है मेरे जैसों के लिए नहीं है क्योंकि अपन 50,000 की ये पुरानी बाइक नॉर्टन 50,000 की है मतलब इसको खरीदनी हो पुरानी डुकाटी 900 मतलब वैसे तो ये सारी बाइक सेल के लिए हैं सेल कर सकते हो आप लेकिन हैं एंटीक मतलब एंटीक मोटरसाइकिल है ना इतनी वो सब है ये खड़ी आर्नोल्ड की बाइक कौन सी जो उसने यूज़ करी थी मूवी में राइज ऑफ द मशीन मूवी बाइक ये इंडियन मोटरसाइकिल सारी हार्ले लिए भाई बाइक तो है ना हार्ले कितनी वहाँ पे MV अगस्तस ये नहीं पता कौन सी है ये रहा एक्रापोविक जो एग्जॉस्ट मेरे को लगवाना है देखो राइड हो गई थी अपनी कंप्लीट पहली अब वहाँ से हुआ ये कि मेरे को जाना है जॉब पे और वो लोग जा रहे थे दूसरी राइड पे मतलब उससे भी आगे बट मैं नहीं जा सकता था तो मैं आ गया हूँ भाई बीच पे तो वहाँ तो भाई बीच पे तो था नहीं कुछ ये एक पॉइंट है आसपास वहाँ आके मैं बैठ गया लोग अपने कुत्ते घुमा रहे हैं हम लोग अब खुद ही कुत्तों की तरह घूम रहे हैं राइड यार ठीक थी मतलब मेरी पहली वो थी क्या कहते हैं बाइकर राइड ग्रुप राइड जो होती है मैं पहुंचा लेट तो मेरे को समझ नहीं आया वो क्या लोग क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे थे सारी कि कहाँ जाना है क्या करना है लेकिन जो उनका मेन रूट था जो ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में उन्होंने डाल रखा था वो था बहुत छोटा वहाँ पर पहुँचने के बाद यार उनका फिर कैफ़े वो एक कैफ़े में रुक गए वहाँ पे सारे कैफ़े में वही है ड्रिंक्स हम करते नहीं भाई पीता नहीं मैं तो फिर मैंने वहाँ पे भी कुछ नहीं लिया
मैं बैठा रहा, मैंने मेरे बैग में जो सामान था मैंने वही खा लिया। और फिर वहाँ से वो लोग जा रहे थे आगे, आगे किस तरफ पता नहीं, क्योंकि मैंने इंस्ट्रक्शन सुनी नहीं थी, ठीक है। लेकिन बहुत अच्छे लोग थे यार, मतलब वेलकमिंग थे, मज़ा भी आया ऐसे तो राइड करके पहली बार ग्रुप में इतने सारे। लेकिन जो मैं पर्पज़ से गया था कि मेरे को एग्जॉस्ट देखने हैं, किसी के पास किसी ने लगवा ही नहीं रखे थे। बात ये है, जितने भी वहाँ पे 3-4 CBR थी वो सारी नॉर्मल वाली ही थी, और फिर ज़्यादा मेरे को मिले नहीं। हाँ बट राइड में मज़ा आया। इसके बाद मैं नॉर्मल वैसे जाया करूँगा अलग अलग राइड्स पे, कहीं पे मेरे को मिली तो जाया करूँगा मैं, और फिर आप लोगों को वो भी दिखाया करूँगा। अब मैं ट्राई करूँगा कि मैं कंटिन्यू करता रहूँ व्लॉगिंग, बट जितने दिन होएगी उतने दिन ट्राई करेंगे व्लॉगिंग कंटिन्यू करने की। अब मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में।